नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं आपका विसर एलडीसी बनों पे आपका स्वागत करता हूं। आज अपना एफिशिएंसी टेस्ट पे फोर्थ लेक्चर है और आशा करता हूं जो भी पुरानी पहले वीडियो मैंने डाली हैं वो आपको पसंद आई होंगी। और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि जो भी एलडीसी जिनका आगे एग्ज़ाम होगा उनको हेल्प मिल सके। अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, दोस्तों अपने परिवार में जो भी आपको आपके जो तैयारी कर रहे हैं, कोई भी दोस्तों को कोई भी हो, आपके रिलेटिव्स हों, उनको शेयर कीजिए। एक फाइल ओपन कर लेता हूँ। एमएस वर्ड की फाइल आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये अपना लेआउट है, होम पेज आ गया है इसका, एमएस वर्ड का। तो मैं यहाँ से आपको बताना चाहूँगा कि लास्ट क्लास में अपन ने पढ़ा था, जो बुलेट्स के बारे में पढ़ा था, अपना नंबरिंग के बारे में और इंडेंट के बारे में पढ़ा था, और टेक्स्ट को अलाइन करने के बारे में पढ़ा। अगर वो लास्ट वीडियो आपने नहीं देखी तो आप इस वीडियो को देखें। तो अपने आज आगे चलते हैं। तो मैं आपको स्पेसिंग के बारे में बता रहा था। ठीक है दोस्तों, इंडेंट एंड स्पेसिंग के बारे में बता रहा था, यहीं से हमने वापस कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट है ये, और यहाँ से क्वेश्चन आता ही है कि इंडेंट और स्पेसिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। करेक्टर स्पेसिंग का मैंने आपको बताया था कि वो फॉन्ट में मिलेगा, करेक्टर स्पेसिंग का, जो कि फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में मिलते हैं। और ये है लाइन स्पेसिंग, जो कि पैराग्राफ बॉक्स में मिलेगा अपने को। तो अब इसमें लाइन स्पेसिंग सेट करनी है अपने को। तो सपोज कीजिए अपने पास ये पैराग्राफ है, इसको अपने को स्पेसिंग सेट करनी है। तो दोस्तों, स्पेसिंग कैसे सेट करेंगे मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए यहाँ। तो अपने जाएंगे पैराग्राफ के इनबॉक्स में। ठीक है दोस्तों, सॉरी, इनबॉक्स बोल दिया मैंने डायलॉग बॉक्स। तो इस पैराग्राफ के डायलॉग बॉक्स में गए तो यहाँ आपको दिखेगा इंडेंट एंड स्पेसिंग एंड लाइन एंड पेज ब्रेक। अब अपने को क्वेश्चन देगा वो कि लेफ्ट इंडेंट सेट करना है। तो भाई, 2 पॉइंट सेट करना है लेफ्ट इंडेंट। तो आप कैसे इंडेंट सेट करेंगे, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, जैसे 0.2 सेट करना है। और राइट इंडेंट सेट करना है 0.5। तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हो, यहाँ से कम कर सकते हो। जो इंडेंट आप देख सकते हो, लेफ्ट इंडेंट मतलब कि इस पैराग्राफ की यहाँ से दूरी बॉर्डर से कितनी होगी ना। तो इंडेंट 2 सेट करना है, ये 5 सेट करना है, 0.5। तो ये 0.5 सेट करके आप यहाँ से जैसे ही अप्लाई करोगे, ये देखिए ये डिस्टेंस बढ़ गई यहाँ से, है ना। तो ये इंडेंट सेट हो गया। जो आपको बताया जाए वो आप अप्लाई कर दीजिए, जो भी आपको क्वेश्चन में दे वैसे वो आपको अप्लाई करना है। कहाँ है वो, ये आपको पता होना चाहिए कि अपने को ये जो कमांड बताई गई ये कहाँ मिलेगी। अब वापस चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप अच्छे से देख लीजिए। क्वेश्चन आता है कि क्वेश्चन आ जाएगा जैसे कि फर्स्ट लाइन इंडेंट दे। ओके, तो फर्स्ट लाइन इंडेंट दे। तो ये फर्स्ट लाइन इंडेंट क्या होता है, जैसे मैं पैराग्राफ ले लेता हूँ दोस्तों। ये मैंने पैराग्राफ ले लिया। ठीक है, इस पैराग्राफ को फर्स्ट लाइन इंडेंट देना है। तो कहाँ से देंगे दोस्तों, पैराग्राफ में गए। पैराग्राफ में जाने के बाद मैं इंडेंट में जाऊंगा, डायलॉग बॉक्स में, इंडेंट एंड स्पेसिंग में। अब देखिए मुझे देना है फर्स्ट लाइन इंडेंट। फर्स्ट लाइन इंडेंट देने के लिए स्पेशल में गया, स्पेशल में फर्स्ट लाइन ये देखिए आ रहा है। अच्छा, कितना पॉइंट देना है आपको बता दे, जितना पॉइंट देना है आप यहाँ से मैनुअली जो कीबोर्ड से भी डाल सकते हो और यहाँ से इंक्रीज कर सकते हो। जैसे मेरे को 1.2 देना है, फर्स्ट लाइन जितना भी बताइए आपको, 1.2 सेट किया और ओके कर दिया। तो दोस्तों, ये अपना फर्स्ट लाइन इंडेंट आ गया यहाँ। तो जो इंडेंट और स्पेसिंग होगा वो अपने जो पैराग्राफ का जो डायलॉग बॉक्स होगा उसके अंदर अपने को मिलेगा। तो ये इसका इफेक्ट आ गया फर्स्ट लाइन इंडेंट का। फर्स्ट लाइन के अंदर जो है इंडेंट दे दिया गया है अपने। बाकी ये यहाँ से वैसा ही है, इसका 1.5 का जो है इंडेंट मिल गया इसको। अब वापस से देखिए दोस्तों, जैसे मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ। जिस भी पैराग्राफ को आपको बोले कि उस पैराग्राफ पे ये करना है, आप उसको सिलेक्ट कीजिए और जो आपको बताया जाए, जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आप अप्लाई कर दीजिए। अब देखिए, वापस चलिए डायलॉग बॉक्स में, है ना। और यहाँ से अपने देखेंगे, अगर अपने को क्वेश्चन दे कि आप हैंगिंग एंड इंडेंट दीजिए वन, वन का हैंगिंग इंडेंट दें फॉलोइंग पैराग्राफ को, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप क्या करोगे। आप यहाँ से आप देखिए, मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले जिस भी पैराग्राफ को
आपको बोले कि इस पैराग्राफ को देना है सिलेक्ट, तो उस पैराग्राफ को सिलेक्ट कीजिए और हैंगिंग इंडेंट देना है इसको। ठीक है दोस्तों, हैंगिंग इंडेंट देने के लिए क्या करेंगे, पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद पैराग्राफ डायलॉग बॉक्स में गए, डायलॉग बॉक्स में इंडेंट में यहाँ से आप स्पेशल में जाइए और हैंगिंग, ये देखिए आप हैंगिंग इंडेंट है यहाँ, यहाँ से जाइए और कितना देना है दोस्तों, 1 देना है। तो यहाँ से आप मैनुअली भी डाल सकते हैं और इसको बढ़ा दीजिए 1 और हैंगिंग इंडेंट दे दो। तो इसका क्या होगा दोस्तों, हैंगिंग इंडेंट का मतलब है कि फर्स्ट लाइन अपनी वैसे की वैसे ही रही और फर्स्ट लाइन के अलावा जो है इंडेंट है वो यहाँ मिल गया, ये खाली स्पेस आ गया, ये सारी लाइनें इधर आ गई। तो ये हैंगिंग इंडेंट वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक बार फिर देख लो, क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। हैंगिंग इंडेंट कैसे देंगे, अपने इंडेंट में जाएंगे डायलॉग बॉक्स में और यहाँ से स्पेशल में से चूज कर लेंगे। फर्स्ट लाइन इंडेंट बोले तो यहाँ से चूज कर लिए कितने पॉइंट देने हैं, वो बाई में डाल के जितने भी आपको पॉइंट कहे यहाँ से आप बढ़ाओ या घटाओ। अच्छा माइनस में दे तो माइनस भी आप कर सकते हो दोस्तों, जितना भी आपको बोले। ठीक है, तो आप यहाँ से कर सकते हो। और जो कोई इंडेंट नहीं देना तो नन चूज कर लीजिए यहाँ। ठीक है दोस्तों, और फर्स्ट लाइन और हैंगिंग इंडेंट इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बता दिया है, वापस बता देता हूँ कि ये पैराग्राफ के डायलॉग बॉक्स में आपको मिलेगा इंडेंट में जाके। अच्छा, अब कभी कभी क्या होता है कि लेफ्ट इंडेंट और राइट इंडेंट, वो मैंने पिछली क्लास में बता दिया था, आपको रिवाइज करा रहा हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। आपको बता दिया कि आपको इंडेंट देना है, लेफ्ट इंडेंट 0.2 देना है और राइट इंडेंट देना है 0.5। तो आप यहाँ से चूज कर सकते हो। इसको आप क्या है माइनस में भी ले जा सकते हो, जैसे -2 देना है और राइट 0.5 देना है, तो आप यहाँ से डाल के जितना भी आपको डाटा दिया जाए कि 0.2 0.5 माइनस में दिया जाए, इंडेंट लेफ्ट और राइट दोनों को डाल के और आप क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों ये इंडेंट चेंज हो गया अपना, जो आपने अप्लाई किया -0.2 एंड 0.5, ये इंडेंट लग गया इस पे। अब कभी कभी दोस्तों क्वेश्चन दे देता है अपने को कि इनसाइड जो इंडेंट दीजिए 2 और आउटसाइड इंडेंट दीजिए 1.5। तो वो कैसे देंगे, अगर अपने जैसे कोई भी पैराग्राफ को लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये पैराग्राफ ले लिया मैंने, इसमें मैंने 3 बार क्लिक किया तो सिलेक्ट हो गया। इसमें आउटसाइड एंड इनसाइड इंडेंट देना है, तो वो इंडेंट कैसे देंगे, आप पैराग्राफ के डायलॉग बॉक्स में जाए, यहाँ देखिए इंडेंट में ना आपको क्या दिख रहा है, लेफ्ट एंड राइट दिख रहा है, पर मुझे क्वेश्चन में लिखा आएगा कि आउटसाइड और इनसाइड इंडेंट लिखा आएगा, तो वो तो यहाँ दिख नहीं रहा। तो कंफ्यूज नहीं होना है, आप यहाँ से इंडेंटेशन में गए और यहाँ मिरर इंडेंट, ये देखिए, जैसे ही आपको इस पर जो बॉक्स है यहाँ क्लिक करेंगे तो ये जो लेफ्ट राइट है वो इनसाइड एंड आउटसाइड में चेंज हो गए। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। अब मैंने बोला आपको जो इनसाइड इंडेंट है जैसे 1.5 लेना है अपने को, तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से आप डाल दीजिए 1.5। ठीक है दोस्तों, कीबोर्ड से भी डाल सकते हैं आप, यहाँ से भी चूज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं। और आउटसाइड इंडेंट जैसे मेरे को 2 चाहिए, तो मैंने कीबोर्ड से 2 टाइप कर दिया, इनसाइड 1.5 आउटसाइड 2, और अब मैं इसको अप्लाई कर दूंगा। जैसे ही अप्लाई करूंगा तो दोस्तों ये इफेक्ट आ गया अपना। दोस्तों इफेक्ट चाहे कैसा भी है, हो सकता है इफेक्ट अजीब हो, लेकिन आप या आपको इतना माइनर सा हो जो आपको समझ में ही ना आए कि चेंज हुआ है या नहीं हुआ, तो आपको वो चीज उस पर ध्यान नहीं देना। आपको जो कहा गया है उतना ही करना है क्वेश्चन में। तो यहाँ क्वेश्चन था अपना कि इंडेंट देना था अपने को, इंडेंट का अपने पूरा देख लिया है। और कुछ इसमें इंडेंट में बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और कुछ बकाया है नहीं, यही पूछा जाता है दोस्तों नॉर्मल से कि आप इनसाइड आउटसाइड इंडेंट दीजिए, या जैसे आप लेफ्ट या राइट इंडेंट दीजिए, या फर्स्ट लाइन इंडेंट दीजिए, या हैंगिंग इंडेंट दीजिए, कितने पॉइंट से देना है दोस्तों। अगर फर्स्ट लाइन इंडेंट देना है तो यहाँ पॉइंट डलेगा, और हैंगिंग इंडेंट देना है तो यहाँ पॉइंट डाल के आप जैसे ही अप्लाई करोगे वो अप्लाई हो जाएगा उस पे। ठीक है दोस्तों, और स्पेसिंग के बारे में मैं आपको बता रहा था, स्पेसिंग के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये इंडेंट का एक बार अपने क्लियर कर लेते हैं यहाँ। ओके, स्पेसिंग दोस्तों मैंने फिर एक बार मैं आपको बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको कोई भी पैराग्राफ देगा कि आप फॉलोइंग पैराग्राफ है, ये 5वां पैराग्राफ है, दूसरा पैराग्राफ है, इसकी अपने को स्पेसिंग सेट करनी है। तो दोस्तों स्पेसिंग कैसे सेट करनी है, पैराग्राफ के डायलॉग बॉक्स में गए और यहाँ से अपने स्पेसिंग सेलेक्ट की,
क्वेश्चन देगा वो कि स्पेसिंग ऑटो सेट करें। तो दोस्तों देखो, जैसे 0 0 पॉइंट है स्पेसिंग, इसकी तो ऑटो सेट थी पहले, 0 0 पॉइंट है, मैंने इसकी 0 0 पॉइंट कर, अभी जैसे ही आपकी 0 पॉइंट देगा ये इसकी ऑटो सेट करनी है। क्वेश्चन आएगा फॉलोइंग पैराग्राफ की जो स्पेसिंग है उसको ऑटो सेट करें। ऑटो कैसे सेट करेंगे दोस्तों, मैंने इसको चूज किया, सिलेक्ट कर लिया पूरा पैराग्राफ, इसके बाद डायलॉग बॉक्स में गया। यहाँ देखिए आप स्पेसिंग के बारे में आपको बताया कि बिफोर एंड आफ्टर 0 0 पॉइंट दे रखी है अपने को, ऐसे दे रखी होगी, इसको ऑटो सेट करना है। अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो ये 0.5 हो रही है, 6 हो रही है, 12 हो रही है, लेकिन ऑटो नहीं दिख रहा। तो दोस्तों जीरो से अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ ऑटो दिखेगा आपको। अगर आप ध्यान से देखोगे, इसको और नीचे लेके आता हूँ तो यहाँ ऑटो आ जाता है। वैसे ही बिफोर स्पेसिंग ऑटो सेट करनी है तो आप ऑटो सेट कर दीजिए। बिफोर एंड आफ्टर दोनों का आपको बताया कि ऑटो सेट करनी है, तो आप 0 पॉइंट से जैसे ही नीचे आओगे तो वहां आपको ऑटो का ऑप्शन मिलेगा, ऑटो सेलेक्ट कीजिए और आप अप्लाई कर दीजिए इसको। ये ऑटो स्पेसिंग हो गई है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो दोबारा देख लीजिए कैसे करेंगे ऑटो स्पेसिंग। कि पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, डायलॉग बॉक्स में गए और सर यहाँ 0 पॉइंट से नीचे जो होगा वो ऑटो ही होगा। अगर स्पेसिंग जैसे आप सपोज करो कि बिफोर स्पेसिंग करनी है आपको 0.5 एंड आफ्टर स्पेसिंग करनी है 1, तो वो आपको मैंने बता ही दिया है, जैसे कि 5 पॉइंट सेट करना है इसको, है ना। तो आप कीबोर्ड से 5 पॉइंट डाल दीजिए और यहाँ सेलेक्ट करना है आपको 1, तो यहाँ 1 पॉइंट डाल दीजिए। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे दोस्तों ये चेंज हो गया, इसकी जो स्पेसिंग है वो मैंने जो 5 पॉइंट है और 1 पॉइंट है वो कर दी है। ठीक है दोस्तों। आइए अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा बनेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या है, जो मैंने इंडेंट आपको बता ही दिया है, स्पेसिंग बता दी, ठीक है, और ऑटो स्पेसिंग भी बता दी। लाइन स्पेसिंग में बताता हूँ दोस्तों। क्वेश्चन बनेगा कि लाइन स्पेसिंग आप 1.5 लाइन सेट कीजिए, लाइन स्पेसिंग 1.5 लाइन सेट कीजिए। तो ये कैसे करेंगे, जैसे एक नया पैराग्राफ ले लेते हैं हम। ओके दोस्तों, ये मैंने इसको ना तोड़ा हुआ है लाइन्स में, तो मैं इसकी फॉर्मेटिंग क्लियर कर देता हूँ। दोस्तों ये जैसा ये पैराग्राफ ले लिया मैंने, ठीक है, इसकी मेरे को स्पेसिंग 1.5 लाइन सेट करनी है। तो कैसे करेंगे दोस्तों, मैंने पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, पैराग्राफ को सिलेक्ट करने के बाद आप पैराग्राफ के डायलॉग बॉक्स में चले गए। डायलॉग बॉक्स से आपको पता चला कि यहाँ देखिए स्पेसिंग में लाइन स्पेसिंग दोस्तों, लाइन स्पेसिंग में यहाँ ये ऑप्शन है मल्टीपल जो आ रहा है, यहाँ क्लिक किया, इसमें आपको ऑप्शन दिखेगा 1.5 लाइन। क्वेश्चन सेम ऐसे ही आएगा कि फॉलोइंग पैराग्राफ की स्पेसिंग 1.5 लाइन सेलेक्ट 1.5 लाइन सेट कीजिए। तो आप क्या करेंगे, स्पेसिंग में आए, स्पेसिंग पैराग्राफ के जो डायलॉग बॉक्स में आए उसमें इंडेंटेड स्पेसिंग में आए, और स्पेसिंग में यहाँ से ना लाइन स्पेसिंग यहाँ से ऑप्शन में चूज होगा आपको 1.5 लाइन, ये सिलेक्ट कर दीजिए, इसी को आप अप्लाई कर दो। तो ये जो स्पेसिंग है ना लाइंस, ये 1.5 लाइंस हो गई है दोस्तों। एक क्वेश्चन खत्म। सेकंड, आगे क्वेश्चन पूछे आपसे कि लाइन स्पेसिंग जो है आप डबल कीजिए। तो दोस्तों यही काम करना है, वापस पैराग्राफ के फोन डायलॉग बॉक्स में आए और लाइन स्पेसिंग में आप यहाँ से डबल चूज कर सकते हो। तो ये अप्लाई करोगे तो दोस्तों ये अब डबल जो सेट हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, आगे फिर आएंगे अपने, जैसे कि यहाँ यहीं से क्वेश्चन बनेगा दोस्तों, जरूर सेट होगा। तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए। क्वेश्चन आएगा कि लाइन स्पेसिंग आप एटलिस्ट सेट कीजिए। तो एटलिस्ट कैसे सेट करेंगे दोस्तों, फिर यहीं से ऑप्शन में है, एटलिस्ट सेलेक्ट कर लीजिए लाइन स्पेसिंग, और ये जो है एटलिस्ट जो है सेट हो गई है। ठीक है दोस्तों, और इसमें से एक क्वेश्चन और रह गया है, आपको अगर बोले कि लाइन स्पेसिंग एग्जैक्टली सेट करें, तो एग्जैक्ट कैसे सेट करेंगे, एग्जैक्टली वही मैं आपको एक ही पैराग्राफ में करके दिखा रहा हूँ ये चीजें। ये चीज आप किसी भी दूसरे पैराग्राफ में अप्लाई कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि सर आप तो एक पे ही करके दिखा रहे हो,
उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस भी पैराग्राफ को आपको क्लियर वहां लिखा होगा कि इस पैराग्राफ पे ये अप्लाई करना है अपने को, तो आप वो पैराग्राफ खोल लीजिए। चलो अब मैं दूसरे पैराग्राफ पे आपको मैं करके दिखा देता हूँ। जैसे कि अपने पैराग्राफ ले लेते हैं ये। ओके, मुझे लाइन स्पेसिंग सेट करनी है एग्जैक्टली। एक बार मैं इसका फॉर्मेट क्लियर कर रहा हूँ। इस पैराग्राफ की मेरे को लाइन एग्जैक्टली सिलेक्ट करना है, जो फॉर्मेट सॉरी लाइन स्पेसिंग है। ओके, तो कैसे सेट करेंगे इस पैराग्राफ को? मैंने सिलेक्ट कर लिया। पैराग्राफ सिलेक्ट कैसे करते हैं? 3 क्लिक करने से पैराग्राफ सिलेक्ट हो जाएगा। 3 क्लिक करके उसके बाद क्या करेंगे, पैराग्राफ में आएंगे, डायलॉग बॉक्स में, और यहाँ से लाइन स्पेसिंग में मेरे को एग्जैक्टली यही मिलेगा दोस्तों। एग्जैक्टली चूज कर लेना है, और चूज करने के बाद कितने पॉइंट करना है दोस्तों वो भी अपने पास रहेगा। तो जैसे मैं मेरे को एग्जैक्टली में 5 पॉइंट सर चूज करना है, तो 5 पॉइंट सेलेक्ट किया और इसको अप्लाई कर दिया। अब ये 5 पॉइंट आ गया, ये कंडेंस्ड हो गया दोस्तों। जितना भी आपको बताया जाए, आपको ये ध्यान नहीं देना कि अपना पैराग्राफ बिगड़ रहा है, सर ये दिखने में अच्छा नहीं लग रहा। जो चीज आपको बताई वो अपने को सेट करनी है। जैसे अपने को 15 पॉइंट सेट करना है, तो दोस्तों तो मैं यहाँ से मैनुअली कीबोर्ड से 15 पॉइंट डाल देता हूँ। 15 मैंने एंटर मारा और ये मेरा पैराग्राफ ऐसा बन गया। तो ये इसका जो एग्जैक्टली 15 पॉइंट अब मैंने लाइन स्पेसिंग इसको दे दी है दोस्तों। तो आज स्पेशली अपनी क्लास लाइन स्पेसिंग पे रही और इंडेंट पे रही, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। जरूर इससे क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। आप अच्छे से खुद प्रैक्टिस करिए और आगे आने वाली क्लासें अपनी कंटिन्यू रहेंगी। अगर आपका कोई भी दोस्त है वो एलडीसी की एफिशिएंसी टेस्ट की तैयारी कर रहा है, टाइपिंग की तैयारी कर रहा है, तो जरूर वीडियो शेयर कीजिए।